जो दोस्त डेयरी फार्म का काम कर रहे होते हैं उनको बछड़ा फार्मिंग में ना दिलचस्पी होती है, ना ही वो इसके ऊपर कोई इतनी ज़्यादा वर्किंग करते हैं। सेम केस होता है जो बछड़ा फार्मर लोग हैं जिनने बछड़े की फार्मिंग कर रहे हैं फैटनिंग के लिए, या वो ईद पे बछड़ा तैयार करके सेल कर रहे होते हैं। उनको भी ब्रीडिंग क्या है और मिल्किंग एनिमल क्या होते हैं उनके बारे में कोई इतनी ख़ास इल्म वो नहीं रखते, ना उनको दिलचस्पी होती है। तो मैं अब कोशिश ये कर रहा हूँ कि एक चीज़ थोड़ी सी समझने वाली है। अगर हम काम ऐसा करें जिसमें इन दोनों का कम्बिनेशन आ जाए। अगर डेयरी फार्मर हैं तो वो अगर साथ कुछ बछड़े ऐड कर लें, उनको उसमें क्या बेनिफिट मिल सकता है। अगर कोई बछड़ा फार्म है जस्ट वो बछड़े पाल रहा है, साथ वो मिल्किंग पे या जेनेटिक इम्प्रूवमेंट पे या ब्रीडिंग पे आ जाए तो उसको क्या फ़ायदा मिल सकता है। अब पहले हम डिस्कस करते हैं जी डेयरी फार्म को वाले को। डेयरी फार्म के साथ साथ अगर आप ईद के लिए बछड़े तैयार कर लें या वैसे ही फैटनिंग के लिए कुछ जानवर अपने पास रख लें, एक तो उनके अंदर जो भी आप उन पे कास्ट लगाएंगे वो जब आप उसको सेल करेंगे, एक तो उनके अंदर से डायरेक्ट प्रॉफिट आपको मिल जाना है। इसके साथ साथ अब डेयरी फार्म वाले को और क्या क्या बेनिफिट्स हैं इस बछड़े रखने से मिल सकते हैं। जब आप गायों को खुराक डालते हैं तो काफ़ी सारी खुराक लेफ़्ट ओवर हो जाती है, बच जाती है। आपके पास बछड़े हों तो वो खुराक आप उनको आराम से डाल सकते हैं। बछड़ों की जो कास्ट होगी डेली की वो बिल्कुल थोड़ी सी आपको लगेगी। जो चीज़ आपकी ज़ाया हो रही होंगी जब आप फीडिंग बेड साफ़ करते हैं तो वो जो भी बचा वो आप बछड़ों को डाल दें, उससे उनकी तैयारी हो जाएगी। पहला फ़ायदा तो हो गया ये। दूसरा फ़ायदा एक चीज़ है जी री इन्वेस्टमेंट, मतलब रियल टाइम इन्वेस्टमेंट, री इन्वेस्टमेंट। यानी कि आप डेयरी फार्म से क्या करते हैं, दूध बेचते हैं और दूध की जो आमदनी आपको आ रही होती है वो आपको मिल रही होती है या तो डेली बेसिस पे या फिर 3-4 दिन या 6-7 दिन के वक्फे से आपको वो आमदनी मिल रही होती है। अब उस आमदनी को कुछ फेज़ ऐसे आते हैं डेयरी फार्म पे जब आपकी आमदनी ज़्यादा होती है, दूध बेच के भी आपको पैसे मिल रहे होते हैं। आप उन पैसों को दोबारा से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, यानी कि एक तरफ से वो आपको मिल रहे हैं और दूसरी तरफ आपको उनको उन्हीं टाइम स्केल के अंदर दोबारा आप इन्वेस्ट कर रहे होते हैं। तो उसके लिए बछड़ा फार्मिंग बड़ा बेहतरीन एक प्लेटफॉर्म है। उधर से जो आपको डेयरी से थोड़ी बहुत इनकम हो वो आप बछड़ों पे री इन्वेस्ट कर दें, तो उससे क्या होगा, आपका पैसा एक ही जो पैसा होगा वो एक से ज़्यादा दफ़ा सर्कुलेट होगा साल के अंदर। जो रेट ऑन इन्वेस्टमेंट होगा ROI वो इससे आपका बढ़ जाएगा। तीसरा इसका फ़ायदा आपको ये होगा, डेयरी फार्मर को कुछ अखराजात साल के अंदर बड़े इकट्ठे करने पड़ जाते हैं। जब उन्होंने साइलेज परचेज़ करना हो या उन्होंने शेड की एक्सटेंशन करनी हो तो उसके लिए क्या होता है, उन्हें अपने पैसे निकालने पड़ते हैं डेयरी फार्म में से। उनको अपनी कोई गाय कोई बछड़ी सेल करनी पड़ती है, जो कि उनके लिए बड़ा एक मुश्किल डिसीजन होता है, क्योंकि आप लोग ब्रीड पे काम कर रहे होते हैं। आपने जेनेटिक इम्प्रूवमेंट के लिए बड़ी स्ट्रगल की हुई होती है। जो आपकी बछड़ी 2-3 साल 4 साल की मेहनत के बाद आपने उसको एक पॉइंट पे ले आए अपनी जेनेटिक को, अगर वो आपको सेल करनी पड़ जाए किसी भी वजह से, वो बड़ा तकलीफ़ दे होता है। अगर आपके पास बछड़े होंगे तो इस तरह के जो एमरजेंसी एक्सपेंसेस हैं या सीजनल एक्सपेंसेस हैं, जैसे साइलेज परचेज़ करना होता है साल में 2 दफ़ा, आपने शेड की एक्सटेंशन करनी है या कोई और अर्जेंट एक्सपेंस आ गए हैं, तो आप आराम से बछड़े को सेल करके अपने वो एक्सपेंसेस पूरे कर सकते हैं। अच्छा, इसके बाद इसके लिए आपको ये जो बछड़ा हैं इनके लिए कोई एक्स्ट्रा शेड भी नहीं चाहिए, कोई बहुत हाई फाई किस्म का शेड भी नहीं चाहिए होता। फॉर्म्स के अंदर कहीं कोने में इधर उधर जगह थोड़ी बहुत निकल ही आती है, आप वहाँ उसको भी यूटिलाइज़ करके इनको बेहतर तरीके से मतलब उस जगह को यूटिलाइज़ करके आप इनसे अच्छा रिटर्न ले सकते हैं। और दूसरा, अगर हम इस बिज़नेस की बात करें कि बछड़ा फार्मिंग में रिटर्न्स कितने हैं, तो वो भी कोई इतने बुरे नहीं हैं। अगर आप फ़र्ज़ करें 1 लाख लगाते हैं तो इसके ऊपर आपको 25 से 30% तक अर्निंग आराम से हो जाती है। बछड़ों के अंदर भी आपको इतनी मिल सकती है और इसमें कोई इतनी ज़्यादा टेंशन भी नहीं है। ना इनको फ़ैन चाहिए, ना इनको शावर चाहिए, ना इनको लग्जरी किस्म की हाउसिंग चाहिए, ना इनकी आपने मिल्किंग करनी है, ना इंसेमिनेशन है, ना इनके
मस्टैटिस के इश्यूज़ हैं, तो ये थोड़ा सुकून वाला काम भी है। आप अपनी इन्वेस्टमेंट को थोड़ा सा इसमें वो कर लें, 2-3 हिस्सों में कर लें, तो इससे क्या होगा, आपको आपके जो बेनिफिट्स हैं, जो आपके डेयरी फार्म्स हैं, वो आप उनमें इजाफा कर सकते हैं। ये तो हो गया जी डेयरी फार्म के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको हम क्यों रखें। अब हम आ जाते हैं बछड़ा फार्मर अगर कोई है तो उसका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। वो बछड़े पाल रहा होता है और उसको बस उसी में ही रहना होता है। वो कहता है जी सबसे बेहतर काम यही है, सिर्फ बछड़े पालो और उनको बेचो, इसके अंदर परेशानी नहीं है। उसको चाहिए कि वो साथ डेयरी को ऐड करे, डेयरी को इस सेंस में ऐड करे कि जो बछड़े उसने मार्केट से जाके परचेज़ करने होते हैं, जो अच्छी क्वालिटी का बछड़ा होता है वो महंगा मिलता है। अब अगर वो ब्रीडिंग खुद कर ले, घर में ब्रीड अपनी खुद तैयार कर ले, गाय ले आए, उनसे दूध भी ले, और उनके ऊपर जो उस ब्रीड से रिलेटेड जो चीज़ें हैं, मतलब जो आप सीमन यूज़ कर सकते हैं, जैसे फैटनिंग वाला या ईद के लिए बछड़ा फार्मिंग है तो उनके लिए बेहतरीन है वो ब्राह्मण पे काम करें, गुलाबी पे काम करें, नुकरे पे काम करें, साहिवाल पे, चोलिस्तानी पे काम करें। जब उनकी होम ब्रीड होगी, एक तो उनको दूध वगैरह भी उससे मिलेगा, उनके डेली के एक्सपेंसेस मीट होंगे, और उसके साथ साथ उनको बड़ा फ़ायदा ये होगा कि जब उनकी घर की ब्रीड आएगी तो वो उनको उनकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ा देगी, उनका नफ़ा बढ़ा देगी बनिस्बत उस बछड़े के जो उन्होंने मार्केट से लेके पाल के बेचना। तो मेरा मकसद ये था इस वीडियो को बनाने का, क्योंकि मैंने ये ख़ुद अपने फॉर्म पे भी ये थोड़ी सी इसको ऐड किया हुआ है, दोनों चीज़ों को मिला के। अगरचे उसमें ज़्यादा पोर्शन हमारा डेयरी का है, 80-90% हम डेयरी पे काम कर रहे हैं, अपनी ब्रीड इम्प्रूवमेंट पे काम कर रहे हैं, जेनेटिक पे काम कर रहे हैं, सीमन पे काम कर रहे हैं। लेकिन उसके साथ साथ हम ये हमने बछड़ों का काम भी थोड़ा सा ऐड किया हुआ है 10-15% तक। तो इसका हमें काफ़ी फ़ायदा हो जाता है जब मुश्किल हालात आते हैं, मुश्किल टाइम में हमें गायों को सेव रखना हो तो हम आराम से इनसे अपने एक्सपेंसेस मीट कर लेते हैं। तो इसके मुतालिक आप लोगों की क्या राय है, आप इस पे क्या समझते हैं कि किस तरह से इसको बेहतर है, इसमें कोई कमी बेशियाँ जो मैं बयान करने से रह गया तो आप ज़रूर बताइएगा। आप व्हाट्सएप नंबर मेरा चल रहा है, इस पे भी रब्ता कर सकते हैं और कमेंट सेक्शन में भी अपनी राय दे सकते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।